तेंदुआ सुअर का बच्चा पकड़ के लेके जाके पेड़ के ऊपर बैठा है और उसको मारने की कोशिश कर रहा है। माँ उधर नीचे से माँ और उसकी बहन दोनों बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें दे रहे नीचे से। अब ऐसे घूम घूम के दोनों पेड़ के नीचे घूम घूम के ऐसा आवाज़ें दे रहे थे ज़ोर ज़ोर से। लेकिन तेंदुआ जो है ना बच्चे को नहीं छोड़ रहा है ऐसे। तेंदुआ पेड़ के ऊपर सब देख रहे हैं। मदर सुअर जो है ना दोनों उधर नीचे से घूम घूम के ना पेड़ के घूम घूम के आवाज़ें दे रही है, सब देख रहे हैं। उनको जाने के लिए वेट कर रहा है तेंदुआ भी। मदर वाइट बर्ड देख रही नीचे से तेंदुआ को ऐसा जो मुँह करके आवाज़ कर रही है और फिर जो है ना घूम रही है पेड़ के घूम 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 के ऐसा देख रही है।